हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ राजा पात्रो। वेलकम टू माय चैनल। यहाँ पे देखिए बाइक वॉश हो रहा है। बहुत ही हार्ड लेवरिंग काम है। मैं अपना बाइक सर्विसिंग करने के लिए लाया हूँ। ये IFV चेन अल्ट्रा माइलेज, ये थोड़ा मोटा चेन है। मुझे चेन आज चेंज करवाना पड़ेगा। इसमें थोड़ा माइलेज ज़्यादा आता है। ये है सिलिकॉन। ये आपका लेग ब्रेक होंडा का ओरिजिनल है। लेग ब्रेक इसको भी चेंज करना है। थ्रेड नट है। ये है बियरिंग, बॉल बियरिंग। ये मोटूल 3000 आपका इंजन ऑयल है, जो 110 सीसी बाइक के लिए एकदम बेस्ट है। ये है लीवर ग्रिप, जिसमें आपको बाइक चलाने में बहुत ही आराम आएगा। मैं आज अपना बाइक का सर्विसिंग करवाने लेके आया हूँ। देखें, यहाँ बाइक वॉश हो रहा है। ये लोग बहुत फ्रेंडली है, बहुत सुंदर तरीके से काम करते हैं। बहुत सारी बाइक खड़ी हुई है। सबसे पहले इंजन ऑयल यहाँ से निकाल ले रहे हैं। जो ऑयल आपका जल गया हो, जो मोटा मोटी आपका 1600-2000 किलोमीटर चल गया हो, वो बैड ऑयल पहले रिड्यूस करना है। अगर ऑयल आपका ज़्यादा ब्लैक हो गया, इसका मतलब आपका इंजन ऑयल का काम कंप्लीट हो गया। वो बैड ऑयल आपको रिमूव करना है। ये तपती गर्मी में देखिए कितना स्मूथ तरीके से अपना काम कर रही है। अभी मेरा चेन किट लगाना है नया, इसलिए ये पूरा चेन किट को खोल रहा है। मोटा मोटी हर 1 साल तक आपको चेन किट चेंज करना चाहिए। एक नॉर्मल चेन किट जो पतला है वो 20,000 किलोमीटर तक चलता है। ये चेन किट चेंज करने के लिए ये पूरा चक्का आपको खोलना पड़ेगा। आज गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। देखिए बैड इंजन ऑयल वहाँ से निकल रहा है, पूरा काला हो चुका है। ये आपका लेग ब्रेक, चक्का खोल के रखा हुआ है। अब
चेन को जिसमें सेट करना है वो चेन किट इसमें लग रहा है। देखिए कितना सुंदर तरीके से इसको सेट किया जा रहा है। ये लोगों का काम का तरीका बहुत ही स्मूथ है और बहुत कूल माइंडेड। देखिए माइलेज का वो जो IFB चेन किट है वो लगाया जा रहा है। 2 बंदे मिलके कंटिन्यू काम कर रहे हैं इस धूप में। वो जो बॉल बेयरिंग आपको दिखाया था वो इसमें सेट हो जा रहा है। ये सिलिकॉन है। ये थोड़ा दिक्कत आ रही है लेकिन ये लोग इसको बढ़िया से सेट कर देंगे, क्योंकि चेन किट थोड़ा मोटा लग रहा है मेरा। पहला जो होंडा का ओरिजिनल था उससे थोड़ा मोटा है। देखिए चेन किट को सेट कर रहे हैं। आज बहुत गर्मी है लेकिन फिर भी ये लोग बहुत कूल तरीके से काम कर रहे हैं। ये लोग इस काम में बहुत माहिर है, बहुत हार्ड वर्किंग है। ये न्यू चेन है। देखिए कितना मोटा चेन है। ये लोग बोलते हैं कि जो पतला चेन आपका 20,000 किलोमीटर चलता है, ये मोटा चेन लगाने से आपका 40,000 किलोमीटर चलेगा। तो आप अगर और भी संभाल के इसको चला सकते हैं तो आप 40,000 एबोव भी चला सकते हैं। मतलब अप्रॉक्स 1.5 से 2 साल तक आप इस चेन को यूज़ कर सकते हैं। देखिए बहुत ही मोटा चेन है। ये लोग इस चेन को सेट करेंगे। अब इस चेन को ये लोग लॉक कर देंगे।
चेन को ये लोग टाइट कर ले रहे हैं। बहुत ही हार्डवर्क की काम है। मेरा ये बाइक है होंडा लेवो। आप जब भी ये मोटा चेन लेंगे तो आपका बाइक का सीरीज़ आपको बोलना पड़ेगा कि कौन कंपनी का है, क्या मॉडल है। ये चेन किट अप्रोक्स 1000 रुपीज़ का आता है। अब ये होंडा का जो ओरिजिनल लेग ब्रेक है वो लगा रहे हैं। देखिए सेट कर रहे हैं लेग ब्रेक, जो इस चक्के में सेट हो जाएगा। स्मूथनेस के लिए थोड़ा इसमें ग्रीस दिया हुआ जा रहा है। ये बंदा बहुत ही पक्का काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है। देखिए ब्रेक इसमें सेट हो रहा है। ये ब्रेक पैड इसमें लगाया जा रहा है। लगाने के बाद इसको सेट किया जाएगा। बहुत ही केयरफुली ये काम किया जाता है। इसमें थोड़ा समय ज़्यादा लगता है, लेकिन ये बंदा बहुत ही क्विक ये काम कर दिया। अब बाइक की मेन जो जान है वो है इंजन ऑयल। ये देखिए उस टाइम तो बैड ऑयल रिमूव किया गया था, अब गुड ऑयल इसमें जा रहा है। मैं अपना बाइक में, जो मेरा 110 सीसी बाइक है, इसमें मैं मोटूल का 3000 वाला डालता हूँ, जो 110 सीसी बाइक के लिए बहुत ही बेस्ट ऑयल है। अब ये गुड ऑयल इसमें जा रहा है। आपको बाइक का इंजन ऑयल हमेशा ही चेंज करना पड़ेगा हर 2000 किलोमीटर के बाद। अब बाइक काफ़ी गंदा हो गया था, तो बाइक को अब मैंने वॉश करने के लिए दिया हूँ, क्योंकि सर्विसिंग के टाइम बहुत गंदा हो गया था। तो ये देखिए मेरा बाइक वॉश हो रहा है। ये फर्स्ट टाइम ये लोग वाटर से वॉश करते हैं। जितना भी गंदा कचरा इसमें लगा हुआ सब निकल जाता है।
बहुत ही अच्छा काम करते हैं ये लोग। देखिए हर एक जगह से ये लोग पानी से वॉश कर रहे हैं। ये लोग बहुत फ्रेंडली भी हैं, अपना ग्रुप के साथ बात करते करते ये लोग काम करते हैं। बाइक में लगे जितना भी कचरा है सब ये लोग निकाल रहे हैं। अब देखिए इसमें सोप वॉश हो रहा है। बाइक वाटर से धोने के बाद इसमें साबुन से ये लोग वॉश कर रहे हैं। अब ये लोग इंजन को मोबिल से भी वॉश करेंगे। इंजन में ये लोग मोबिल भी लगा देते हैं। देखिए कितना सुंदर तरीके से ये लोग फ्रेंडली अपना काम कर रहे हैं। देखिए वो सोप वॉश कर रहे हैं और ये नीचे इंजन में आपका मोबिल लगा रहा है कि कोई धूल वगैरह फिर से ना इसमें लग जाए। और फाइनली फिर से वाटर वॉश हो रहा है। सोप वॉश एंड मोबिल वॉश के बाद ये लोग 3 टाइम्स ये लोग बाइक को वॉश करते हैं और वो भी फिर ओनली 100 रुपीज़ के अंदर। 100 रुपीज़ में ये लोग सारा वॉश ये कर देते हैं।